तो अस्सलाम वालेकुम जी। तो क्या हाल चाल है सभी की। तो भाई आज बारिश हो रही है, मौसम भी बहुत अच्छा है। तो भाई अपन सोचा कि भाई अपन का आसपास दिखा देते हैं आप लोगों को भाई हालात कैसी है। एकदम घटिया जैसा हालात, एकदम घटिया हालात है। देखोगे तो साला कुछ नहीं। तो अपन सोच रहा था कि भाई इस मौसम में आपको भी दिखा देती है अपन का आसपास। अपन ये सूट नहीं है, ये ड्रेस करके आए यहाँ पर भीगने के लिए। हाँ भाई भीगने के लिए सिर्फ भाई। तो उसको देखते कैसा थोबड़ा है यहाँ पर। सब कुछ बिगड़ा है, सब कुछ बिगड़ा है साला, पूरा घटिया देख रही है। हम भी एकदम से क्या डूब के चला जाने वाले। ये जो हालात है इसको देखोगी तो जो होती है वही होगा। तो ज्यादा बकबक ना करके देखते इसका थोबड़ा, इस प्रकृति का थोबड़ा आज देखते कैसा दिखता है। मुझे तो अच्छा नहीं लगते, लेकिन हाँ भाई अच्छा लगता है। इस मौसम में अच्छा लगता है, आपको भी लगेगा। थोड़ी थोड़ी बारिश हो रहा है, देखो छत्ती देखो, इसका सब कुछ टूटा फूटा है। इसको लेके घूम रही है आप। अरे भाई ये छीड़ा फटा फूटा एक लुंगी पहन के आया आपने। हाँ भाई, अरे ये ड्रेस जिसमें मर्च पड़ गई है, जंग पड़ गई है। इसमें लोहे पे जंग पड़ते, लेकिन कपड़ा पे भी जंग पड़ने लगा। कोई बात नहीं, देखते आगे क्या होती। चलिए देखते। इतना बारिश हो रहा था कि लोग मछलियाँ पकड़ रही थी खुली आम जगह पर।
भाई वीडियो पे ऑन करते। हाँ भाई वीडियो दूसरी पार्ट भी आएगा, दूसरा पार्ट भी आएगा भाई, आगे देखते रहना क्या होते हैं। हाँ भाई आगे देखते रहना। तो वीडियो पे ख़त्म करते हैं, चलिए ऑन करते हैं।